नमस्कार आपण मानकु समस्त को पायल टीवी रो शुभ उद्घाटन कार्यक्रम रे मु शुभेच्छा जनाऊँगी आपण मान मनोरंजन पाई आउ एक कार्यक्रम हाथ को नहीं जोटा कि पायल टीवी माध्यम आपण सबकि कार्यक्रम आपण आखि सामने पाइपर आज तार मुहूर्त था बर्तमान आम मुहूर्त कार्यक्रम सरी जाइए टीवी चैनल कॉलेज ओडिया अध्यापक तथा लोक साहित्यर गवेषक माँ चंडीदेवी गवेषक डॉक्टर संग्राम केशर राउत सार को सीधा सड़क जा पचार आज जो चैनल एटार उद्घाटन है से चैनल विषय सर कौन कहे एक अभिनव पदक्षेप गाँ गंडार जो माने चैनल टी तैयारी करवा जदिव कष्टसाध्य तथापि आमर प्रिय देवाशीष निज उद्यम चैनल टे योजना प्रस्तुत करने योजना करते साधुवाद जनाऊँगी एवं ये माँ चंडीदेवी जो पवित्र पुण्यतिथि जो जन्मतिथि गुरुवार दिन आज आरंभ होची से मुहूर्त दिवस आशीर्वाद कामना कर आशीर्वाद करुँचे मंगलमय हम। बर्तमान आउ जड़े उद्घाटक भाव में आम सहित जोगद सी होती पायल म्यूजिक स्कूल स्टूडेंट सौम्या त्रिपाठी जे कि आपण मैंने जहाँ को देखी सार्थक प्रसारित होता रज क्वीन रे से फाइनालिस्ट हिसाब से थिले आम सीधा सड़क पचार आज ये जो पायल टीवी रो उद्घाटन कार्यक्रम से सामिल हुए केमी लगे से चैनल विषय से कौन कहे। नमस्कार मु सौम्या त्रिपाठी आज पायल टीवी रो उद्घाटन उत्सव में सामिल होता धन्यवाद दूची आपण मानक अनुरोध कर चैनल टी को देखु आ सब्सक्राइब करूँ। नमस्कार। सारा ओडिशा रे जहाँ को आम जानी सारा ओडिशा रे समस्ते जानी परिचित निकटरे से राष्ट्रपति द्वारा पुरस्कृत होता विशिष्ट पाला गायक लक्ष्मीधर राउत जी आम गहन अच्छा आम आज पचारि बुझा आज जो पायल टीवी रो ये उद्घाटन कार्यक्रम से सामिल हेले से पायल टीवी रो विषय दी पद किसी कहे। नमस्कार मुझे एतादृश कार्य को अभिनंदन करुच्ची अभिवादन करुच्ची दरकार पड़ता ये गोटा रुचिपूर्ण सामाजिक समाज कल्याणार्थ गोटे अनुष्ठान जहाँ देवाशीष द्वारा जो पायल टीवी शुभाद्घाटन आज से उद्घाटन मुझे जोगदी निजुक जी धन्यवाद न मणुची ये देशवासी ओडिशा समस्त लोकजगत यह रुचिकर हम स्मृतिकर हम चिरंतन हम एवं विशेषकर विश्वजननी माँ चंडीदेवी पादे मुझे अली करुच्ची आशीर्वाद भिक्षा करुच्ची देवाशीषर उत्तरोत्तर उन्नति सह अनुष्ठित अनुष्ठान एवं पायल टीवी प्रसार प्रचार हो।